हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम सैमसंग A31 का टीयर डाउन करेंगे। पूरा मोबाइल मैं डिसेंबल करूंगा और आपको दिखाऊंगा इसके अंदर क्या क्या है। सबसे पहले हम हीटिंग मशीन को ऑन करेंगे। बैक साइड पे इसको हिट देंगे, बैक से खुलेगा ये। पहले कंटिन्यू। तो इसके मैंने सारे स्क्रू वगैरह जो भी मैंने खोल दिए हैं। उसके बाद यहाँ से अपने मोबाइल को ओपन कर लेना इधर से, सिंपल। सिम जैकेट इसकी लाजमी आपने उतारनी है। उसके बाद बैटरी की स्ट्रिप और ये कनेक्टर है। सैमसंग A31 मॉडल है ये। इसके कैमरे हैं सारे 1 2 3 4। आई थिंक ये वाला मेन कैमरा है, बीच वाला। और ये इसकी बैटरी का कनेक्टर है। और ये यहाँ पे इसकी आईसी वगैरह, पावर आईसी है, सारा कुछ। स्पीकर है, सॉरी फ्रंट कैमरा ये। और ये स्पीकर है। यहाँ पे ये चार्जिंग जैक है। ये आई थिंक ये इसका फिंगर सेंसर है, जहाँ से फ़ोन अनलॉक होता है और लॉक होता है। सिग्नल आते हैं हमारे फ़ोन में, ये इसकी वजह से है। ये उतर ये तब भी आते हैं पर वीक हो जाते हैं। ये भी एंटीना लगे हैं सिग्नल्स के लिए। अब ये देख रहे हैं, अब ये कनेक्टर लगा हुआ है इसका, जो हमारा फ्रंट पैनल है। हमें इसलिए पूरा खोलना पड़ा है पीछे से मोबाइल। इसको हम उतार लेंगे। ये हमारे पैनल की स्ट्रिप के साथ जुड़ा हुआ है। इसको बड़े प्यार से अपने ख्याल से उतारना होता है, डैमेज ना हो। फिर ये मिलता भी नहीं है कहीं से सिवाय कंपनी के। तो फिर कंपनी वाले आपको पता है माशाल्लाह से अच्छा रेट देते हैं। देखो बहुत अच्छे से चिपका हुआ है।
कर